गुड इवनिंग फ्रेंड्स, ऑल ऑफ यू। मैं आपको मस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कराने जा रहा हूँ जो आने वाले एग्ज़ाम में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आइए क्वेश्चन पे चलते हैं। किस राज्य सरकार ने महिलाओं के बीच उद्यमिता को विशेष रूप से बढ़ावा देने के लिए महिलाओं के लिए एक स्टार्टअप इंक्यूबेटर वी हब की शुरुआत की है? तो 4 ऑप्शन हैं दोस्तों, आपको बताना है। महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा तेलंगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपी का दादर कला और संयंत्र सालाना यूनिट बिजली उत्पन्न करेगा? तो ऑप्शन है 15.6 करोड़, 24 करोड़, 10 करोड़, 18 करोड़। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 15.6 करोड़। 15.6 ऑप्शन नंबर फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से क्या पॉलीवैलेंट है? ऑप्शन है फास्फोरस, सोडियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट, फास्फोरस। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक गर्म करने पर षड्यंत्र महकता है? ऑप्शन है NOH2S, C4, इनमें से कोई नहीं। तो आपको क्या आएगा H2S, हाइड्रोजन सल्फाइड। ऑप्शन नंबर सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोलिब्डेनम की परमाणु संख्या क्या है? ऑप्शन है 38, 40, 42, 44। आपका करेक्ट होगा थर्ड, 42। नेक्स्ट है, किसी भी पदार्थ का उच्चतम pH मान क्या हो सकता है? तो आपका क्या आंसर है 10, 12, 14, इनफाइनाइट, अनंत। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड, 14। क्वेश्चन फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा धातुओं की चमक निर्धारित करता है? तो ऑप्शन है घनत्व, मुक्त प्रोटॉन, मुक्त अणु, इनमें से नहीं। करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड, मुक्त इलेक्ट्रॉनों। नेक्स्ट क्वेश्चन, मॉम इसरो द्वारा एक अभियान किस तिथि पर प्रारंभ हुआ था? तो ऑप्शन है 24 सितंबर 2013, 24 नवंबर 2013, 5 नवंबर 2013, 24 सितंबर 2014। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 5 नवंबर 2013। ऑप्शन नंबर थर्ड इज करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, सापेक्षता का सिद्धांत किसने दिया था? तो ऑप्शन है आइजैक न्यूटन, चार्ल्स डार्विन, मैरी क्यूरी, अल्बर्ट आइंस्टीन। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ, अल्बर्ट आइंस्टीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन निहारिका को उत्तम रूप से दर्शाता है? तो ऑप्शन है यह एक तारा है, यह एक आकाशगंगा है, यह एक नक्षत्र है, यह एक बादल है। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ, यह एक बादल है। क्वेश्चन, कौन से पौधे शुष्क और नमी वाली जगहों पर पाए जाते हैं? तो ऑप्शन है जीरोफाइट्स, मेसोफाइट्स, लिचोफाइट्स, इनमें से कोई नहीं। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट, जीरोफाइट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांद्रता के विरुद्ध पेशियों के संचालन को क्या कहते हैं? तो ऑप्शन है प्रसार, ओस्मोसिस, एक्टिव ट्रांसपोर्ट, पैसिव ट्रांसपोर्ट।
तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा एक्टिव ट्रांसपोर्ट, ऑप्शन नंबर 3। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से क्या जानवरों में नहीं पाया जाता। तो ऑप्शन है एंथर, अंडाशय, शुक्राणु, इनमें से कोई नहीं। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट, एंथर। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा कार्य हड्डियों द्वारा नहीं किया जाता है। तो ऑप्शन है मांसपेशियों के संचालन में मदद, रक्त कणों का उत्पादन, कैल्शियम उत्पादित करने वाले हार्मोन्स का स्राव, इनमें से कोई नहीं। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड, कैल्शियम उत्पादित करने वाले हार्मोन्स का स्राव। नेक्स्ट क्वेश्चन निम्नलिखित में से किस विटामिन को फैक्ट्री वसायुक्त एसिड के रूप में भी जाना जाता है। तो ऑप्शन है विटामिन ए, विटामिन के, विटामिन सी। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा विटामिन, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी झिल्ली मानव फेफड़ों का आवरण करती है। तो ऑप्शन है डायाफ्राम, मध्यपट, मेनिंगस, तानिका, पेरिटोनियम, उदरावरण, प्लेओरा, फुफ्फुसावरण। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ, प्लेओरा, फुफ्फुसावरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है संख्या की दृष्टि से जीव प्रणाली में सबसे अधिक प्रचुर तत्व है। तो ऑप्शन हाइड्रोजन, कार्बन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन, ऑप्शन नंबर थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है। तो ऑप्शन है सौर सेल, डायनमो, थर्मापाइल, छोटा परमाणु रिएक्टर। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट, सौर सेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है पूर्व में प्रशीतन के लिए कौन सी गैस प्रयुक्त होती थी। तो ऑप्शन है क्लोरीन, सल्फर डाइऑक्साइड, फॉस्फीन, अमोनिया। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा अमोनिया, ऑप्शन नंबर फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन निम्नलिखित परिवर्तनों में से कौन सा परिवर्तन घर्षण कम करने में सहायता करता है। घर्षण कम करने में सहायता करता है। तो ऑप्शन है गयात्मक से स्थितिकी, बेलन से सर्पी, सर्पी से बेलन, स्थिति ऊर्जा से स्थिति ऊर्जा। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सर्पी से बेलन, ऑप्शन नंबर थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन एक टेप रिकॉर्डर में ध्वनि किस रूप में टेप पर दर्ज की जाती है। तो ऑप्शन है परिवर्तनीय चुंबकीय क्षेत्र, परिवर्तनीय विद्युत प्रतिरोध, परिवर्तनीय ध्वनि, परिवर्तनीय मोटाई। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा परिवर्तनीय चुंबकीय क्षेत्र, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है वाट किसके समतुल्य है। तो ऑप्शन है वोल्ट, वोल्ट मीटर, वोल्ट हर्ट्ज, वोल्ट ओम। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट, वोल्ट एम्पियर, वोल्ट एम्पियर। अब देखो यहाँ पर वाट का है ना, तो वाट क्या हुआ, P = VI। तो ये इसका फार्मूला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रियोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है। तो ऑप्शन है विद्युत धारा, वायुमंडलीय दबाव,
मृदु ठोस या प्रवाही पदार्थ, प्राध्वनिक। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड, मृदु ठोस या प्रवाही पदार्थ। वीडियो लगा हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। थैंक फॉर वॉचिंग।